स्वागत करता हूं दोस्तों आप सभी का मेरे चैनल योर पर्सनल ब्लॉगर में। तो दोस्तों मैं अभी बांकुड़ा जिला के एक छोटे से शहर सोनामुखी में हूं, जो कि मेरा नानी घर है। तो दोस्तों जैसा कि आप सामने माँ काली की विराट प्रतिमा को देख पा रहे हो, तो मैं आपको यह बताना चाहूँगा कि मेरे नानी घर में माँ काली की बहुत ही ज़्यादा धूमधाम से पूजा की जाती है। तो दोस्तों मैं एक सीरीज़ तैयार कर रहा हूँ जिसमें माँ काली की सभी मंदिरों से लेकर उनके विसर्जन तक आपको दिखाने वाला हूँ। तो दोस्तों जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो, यहाँ पे माँ काली का भोग तैयार किया जा रहा है। तो आप लोग भी देख सकते हो कि कितने बड़े बड़े कढ़ाइयों में माँ काली के लिए खिचड़ी तैयार किया जा रहा है और उसके साथ साथ सब्जियां भी तैयार की जा रही है। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि आज माँ काली का भोग सभी भक्तों को खिलाया जाने वाला है। तो दोस्तों मैं आपको माँ काली का भोग को भी दिखाने वाला हूँ कि भक्त किस तरीके से ग्रहण कर रहे हैं, और मैं भी माँ काली का भोग आज खाने वाला हूँ। तो दोस्तों आप जो अभी माँ काली को देख रहे हो, तो माँ काली का नाम है हट्टनगर माँ काली, और ये हम लोगों के पारा का माँ काली है। तो दोस्तों अभी हम लोग अपने नानी घर गई और भी दूसरे जगह पर आपको दिखाता हूँ कि कहाँ कहाँ और माँ काली होते हैं। तो दोस्तों अभी मैं आया हूँ माइतो काली के यहाँ। तो यहाँ पे जो माँ काली है, माँ काली का नाम माइतो माँ है। तो मैं आपको दिखाता हूँ कि किस तरीके की दिखती है माइतो माँ काली। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हो कि माइतो माँ सामने विराजमान है, और यहाँ पे भीड़ भी आप लोग देख सकते हो। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि माइतो माँ के भक्त सबसे ज़्यादा है हमारे नानी घर में, क्योंकि माँ माइतो माँ बहुत ही ज़्यादा जीवित है और इनसे जो भी मनोकामना मांगो पूरी होती है। तो दोस्तों अभी हम लोग दूसरे माँ काली के यहाँ आए हुए हैं। इस माँ काली का नाम है नवोमध्यम माँ काली। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हो यहाँ पे बुर्ज खलीफा बनाया गया है। तो दिन में तो बुर्ज खलीफा आपको नॉर्मली लगेगा, यहाँ पे मेन खेल है लाइट्स का। तो मैं आपको रात को भी दिखाने वाला हूँ कि रात को बुर्ज खलीफा जो बनाया गया है वो पंडाल किस तरीके का दिखता है। तो अभी माँ काली को देखने चलते हैं। ये लो दोस्तों आप लोग देख सकते हो माँ काली को, बहुत ही ज़्यादा सुंदर है। तो दोस्तों हम लोग अभी वापस आ चुके हैं अपने मोहल्ले हट्टनगर काली के पास। तो दोस्तों अभी चलते हैं हम लोग खिचड़ी खाने के लिए। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हो मेरे दाएं तरफ और मेरे बाएं तरफ सभी भक्त बैठे हुए हैं और भोग का आनंद उठा रहे हैं, खिचड़ी का आनंद उठा रहे हैं। तो हम लोग भी चलते हैं सीधा और कहीं बैठने का जगह ढूंढते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हो कि ड्रम में कितने ज़्यादा खिचड़ी रखे हुए हैं। तो ये भैया आगे की तरफ जा रहे हैं, जिन्हें खिचड़ी की ज़रूरत है वो दोबारा ले सकते हैं। तो हम लोग भी चलते हैं और कहीं बैठने का जगह ढूंढते हैं। Let's go. Yeah. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. तो दोस्तों चलते चलते एकदम हम लोग माँ काली के मंदिर के सामने पहुँच चुके हैं। तो हम लोग अभी यहीं पे बैठने वाले हैं, ठीक माँ काली के मंदिर के सामने। तो दोस्तों अभी आप लोग भीड़ भी देख सकते हो, कितने सारे भक्त यहाँ पे खाने के लिए आए हुए हैं। मैं आपको दिखाता हूँ, ये लो आप लोग देख सकते हो कहाँ तक भक्त बैठकर खा रहे हैं। तो दोस्तों अभी हम लोग ठीक मंदिर के सामने हैं, और मंदिर के सामने बैठकर खाने का एक आनंद ही अलग है। माँ काली के स्वयं सामने हम लोग बैठकर खाने वाले हैं, तो इसके लिए एक लाइक ज़रूर कर देना। तो ये लो दोस्तों हम लोगों को अभी पत्ता मिल चुका है, प्लेट मिल चुकी है। तो अभी देखते हैं हम लोगों को और क्या क्या दिया जाता है। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हो यहाँ पे हम लोगों को खीर मिल चुकी है और उसके साथ साथ बूंदिया। तो माँ काली का भोग खीर बूंदिया बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट, और इसके साथ साथ बैंगनी भी मिल चुका हम लोग को, आप लोग देख सकते हो। बैंगनी ज़रा टेस्ट करके देखता हूँ।
बहुत ही ज़्यादा गरम है और खस्ता भी है, स्वादिष्ट है दोस्तों। और ये लो दोस्तों, अभी हम लोगों को खिचड़ी मिल चुका है। आप लोग भी देख सकते हो किस तरीके से खिचड़ी डाला जा रहा है। मग में खिचड़ी लाया जा रहा है और डाला जा रहा है। ये लो दोस्तों, आप लोग देख सकते हो। तो दोस्तों अभी हम लोग खाना शुरू करते हैं और आप लोग भी देखो और कमेंट सेक्शन में जय माँ काली ज़रूर से ज़रूर लिखो और चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि ऐसा ब्लॉग आपको और कहीं देखने को नहीं मिलेगा। आप लोगों के लिए यूनिक ब्लॉग्स लाता हूँ, तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो दोस्तों। Let's go. Yeah. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball. तो ये है दोस्तों हम लोगों की पूरी थाली, आप लोग देख सकते हो। 2 तरह की सब्जी, खिचड़ी, बूंदिया, उसके साथ खीर और चटनी। तो दोस्तों हम लोग भोग कंप्लीट करते हैं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो और देखते रहो ज़रूर से ज़रूर।